आज मैं जैसे ही ऊपर आया मैंने देखा मेरे एक लव बर्ड बहुत ज्यादा सुस्त हो गया था, लेकिन मैंने देखा कि उसकी आंख पे एक इन्फेक्शन आ गया था और एक दाना सा निकल रहा था। अपने दोस्तों से कंफर्म किया और उन्होंने मुझे मशवरा दिया, तुम इसे गुलाब का अरक और उसके अंदर बोरिक एसिड एक चुटकी में मिक्स करके दिन में 3 मरतबा इसकी आंख में ड्रॉप्स डालो, इसकी आंख इंशाल्लाह बेहतर हो जाए। और आज हम अपने तोतों को लुसन भी डालेंगे। आज हम इनको लुसन डालेंगे और पैरट लुसन बहुत ज्यादा शौक से खाते, ऐसे खाते जैसे स्वाब का काम है। मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारे तोतों ने बच्चे भी दे दिए हैं। ऑस्ट्रेलियन पैरट ने 3 बच्चे दे दिए हुए हैं जो अभी सेल्फ नहीं हुए हैं, जो कि खुजी से बाहर तो नहीं आए लेकिन बहुत ही जल्द बाहर आ जाएंगे। दोस्तों बजिस ने अंडे बच्चे दे दिए हुए हैं, इनकी इंशाल्लाह अगले मिनी व्लॉग में मैं इनकी प्रोग्रेस भी शेयर करूंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।